हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू वीडियो। और गाइस कैसे हो यार? गाइस यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जितना कर सको यार वो करना यार, शेयर करना वीडियो को। देखो यार नया पेलोड आ चुका है अपने पबजी लाइट में। अब तो भाई धमाल मचा देगा। देखते हैं क्या क्या है। अभी तो रैंडम्स खेल रहा हूँ मैं, कुछ समझ नहीं आ रहा है। पता नहीं आज प्लेयर्स भी ऑनलाइन नहीं है मेरे। तो बिल्कुल पबजी जैसा हो गया भाई। इस आइलैंड पे लूटना पड़ेगा आके। सेंट्रल रोड जाते हैं। आज पता नहीं कोई क्लैन आ ही नहीं रही है मेरी। स्क्वाड सॉरी, क्लैन नहीं। क्या यार भाई, बाहर से कितने लोग निकलते हैं। ये टावर क्या है? भाई आज अपडेट एक्सप्लोर करेंगे पूरा। क्या है अपडेट में नया? मैं तो कुछ पढ़ा भी नहीं। भाई इसमें आरपीजी है? व्हाट? भाई आरपीजी से मैं नहीं खेल सकता। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है पहली बात तो। हम लोग के पास ऑटो गन है। भाई ये क्या मारा मारी चल रही है? ठीक है। भाई किल चोरी करो। समझ नहीं आ रहा कुछ भी। क्या करूं, कहाँ जाऊं? लेट्स गो। Enemies ahead. Let's go. सो लग रहा है एनिमी सच में। M4 की गोला ही नहीं मुझ पे। भाई रेड डॉट मिल गया। M4 की गोलियां भी मिल गई, मजा आ गया भाई। हो गई मेरी लूट पूरी। बस एक हेलीकॉप्टर चाहिए। भाई नया वेपन भी आया जो बहुत काम के है। Enemies ahead. Let's go.
ये कौन सी है? नहीं भाई, पेटी बनना पक्की थी अगर ये असली बनना होता तो। पता नहीं भाई, मुझे बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा यार, पता नहीं क्या ही हो रहा है। सुपर वेपन क्या है? हेलीकॉप्टर होगा और क्या। इस मैच में क्या ही किल चोरी करी है। 3-3। स्टेडियम पे भी बंदे को नॉक कर रहा था। भाई फ्री के किल मिल रहा है। सुपर वेपन देखता हूँ क्या है। तुम्हारे पप्पा की शादी है? सब लूट लिया गया मुझसे, सब कुछ। कोई बात नहीं। और हाँ, मैं बताना भूल ही गया, ये भी आ चुकी है। Let's go. अरे रुक दे भाई, रुक दे। हाँ भाई। हेलो। हाँ भाई, रोक दिया रोक दिया। अरे खस, रुक गया। अरे रुक गया री। भाई रोक। बैठ भाई, जल्दी बैठ।
पानी से निकल जाएगी पानी से। भाई ये बंदा क्या बोल। ओ भाई। हाँ भाई आप चला लो। रुको 1 मिनट, 1 मिनट रुको भाई। चलो। भाई घर पे बंदे हो गए। वो बंदा सामने, बंदा सामने। अरे वो क्रेट के पास लेके चलो, सुपर वेपन क्रेट के पास। अरे वो ब्लू निशान के पास चलो भाई। बंदा बचा यार, दिख नहीं रहा कहाँ पर है। बंदा जरूर सांप बना बैठा हो। ये सांप हुआ। Enemies ahead! भाई बंदे ने पूरी M249 भर दी मुझ में। ओ भाई, भाई मार मार उसको मार। भाई लास्ट बंदा यार। MVP में बन गया भाई, और बता दिया यार क्या बोर्ड में अपडेट आया भाई। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं यार, बाय।